guys, how are you all? I hope you all are fine ना। So मैंने पिछली वीडियो में मैंने आपको एक स्क्विशी बनाना सिखाया था प्रैंक के लिए। जो बाहर का गपशप वाला पैकेट है ना, मैंने उसमें आपको सिखाया था। ठीक है, वो वाला स्क्विशी तो देख लेना। अब मैं आपको पेपर से शीट से स्क्विशी बनाना सिखाऊंगी। ठीक है, उसके लिए हमें चाहिए शीट। ठीक है, और आउटलाइन के लिए ब्लैक पेन एंड सम स्केच पेन्स और क्रेयॉन्स, पेंसिल कलर, ब्रश पेन, थिंग्स यू लाइक, टेप, मोटी वाली हो पतली वाली हो चलिए, मेरे पास दोनों हैं, अभी देख लेंगे। मोटी वाली ले आना, सीजर एंड सम कॉटन, क्यूट वाली। देखो कितनी सॉफ्ट है ये वाली कॉटन, जो टेडी बियर्स के अंदर होती है ना, जैसे टेडी बियर इसके अंदर होती है ना, वैसी वाली कॉटन चाहिए हमें। इस टेडी बियर को मैंने अपने पास ही बैठा रखा है, ये मेरे को देखता रहेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमें चाहिए, और कॉटन आउट है बस, तो इसको कॉटन को ध्यान से रखेंगे हम। हमें चाहिए शीट में पीछे की तरफ से खोल दें। हमें चाहिए सबसे पहले शीट। मेरे पास ना गाइस ये हाफ शीट भी रखी है, तो आप कभी अगर आपके पास है तो आप ये ले सकते हो। मैं इसका भी वर्क, हाँ आपको वैसे भी इतनी ही चाहिए। आप इस पर ड्राइंग करोगे ना, आपको सबसे पहले इसको इतना फोल्ड करोगे शीट को, उसके बाद यहाँ पर आपको पहले, हाँ अब मेरे को याद आया ढंग से, मैंने सोचा था कैसे बनाऊंगी, भूल जाती हूँ मैं बार-बार, क्योंकि टीवी वगैरह में थोड़ा ज़्यादा था। हाँ, सबसे पहले हमने शीट ली, शीट को फोल्ड करी इतनी। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आप अपने मतलब से जो भी आपको ड्राइंग बनानी है ना, वो बना सकते हो। मैं तो एक क्यूट सा बनी बनाऊँगी, मैं आपको बता देती हूँ। आपको सिर्फ एक इसी साइड पे बनाना है। सबसे पहले स्केच पेन से निकाल लेते हैं हम। मैं ये वाला स्केच पेन, हाँ, तो सबसे पहले हम यहाँ पर बनी की जो वो होती है ना शेप, वो बना लेते हैं हम यहाँ पर सबसे पहले अच्छे से। ओके, ध्यान से, बहुत ध्यान से करना पड़ेगा। मैं डायरेक्ट पेन से करती हूँ। डोंट लाफ, कोई बात नहीं, अच्छा ठीक है। अब आपने भी ऐसे करा, यूं करके कर दो, एक सर्कल बना दो। अब हमें चाहिए ब्लैक पेन इसकी आईज बनाने के लिए। ठीक है, आईज हम इसकी ऐसे बना रहे हैं। आईज तो सबको ही आती होगी यार, आईज भी दिखा रही हूँ मैं बता देती हूँ कौन सी टाइप की आईज बनानी है। जैसे आपने ये सर्कल्स बनाए ना, अब आपने यहाँ पर भी ऐसे ये वाली आईज बनानी है आपने। मैंने अभी कलर नहीं करा इनमें, ऐसी वाली बनानी है मेरी। ओके, ऐसी अभी और भी करना है इसमें। ठीक है, अभी और भी करना है, बताऊंगी मैं क्या करना है। ठीक है, इसमें पहले कलर कर लेते हैं। माय गॉड, बहुत फनी बनने वाला है जो ये मैंने बना रही हूँ ना। ये क्यूट भी होगा, एक टाइप से फनी भी होगा। देखो ऐसी वाली आइट बनानी है। ठीक है, उसके बाद हमें चाहिए दोबारा से पिंक स्केच पेन, ये वाला, और इसकी नोज़ बनानी है ना, कुछ ऐसे तरीके से इसकी नोज़ बना देंगे। उसके बाद हमें चाहिए रेड वाला स्केच पेन, इसका वो बनाएंगे हम। अरे यार कोई बात नहीं, इसको ब्लैक से कर लेंगे। अब हमें चाहिए ब्लैक स्केच पेन, ब्लैक से हम इसका बनाएंगे वो लिप्स वगैरह, मुंह बनाएंगे। अब हम इसका लिप्स तो इसके होते ही हैं। मैं बता देती हूँ, पहले मैं बना लूँ, उसको बना।
आपने कुछ ऐसे करना है। और अभी भी और आप ना वो जो पेन से मैंने करा था ना, उसको भी मैं सोच रही हूँ ब्लैक पेन, स्केच पेन से कर देती हूँ, क्योंकि वो ज़्यादा लाइट हो गया मेरे को। ऐसा कुछ लगना चाहिए आपका ये। और अभी हमें चाहिए दोबारा से पिंक स्केच पेन, और बताती हूँ आपको। आपने इसको यहाँ से ऐसे कर देना है, यहाँ से, और यहाँ पे आपको ऐसे दोबारा से ठीक है। उसके बाद इसमें कलर कर देना है आपको। अगर आपको मेरी तरह बनी बनाना है ना, बनी बना सकते हो, या फिर जो भी आपको बनाना है बना सकते हो। प्रिंट करवाना है प्रिंट करवा सकते हो आप, ठीक है। आपको वाटरमेलन बनाना है, जो आपकी मर्ज़ी आप वो बना सकते हो। मैं तो बनी बना रही हूँ, ठीक है। आपको कुछ ऐसे ही बनाना है। उसके बाद इसको ना, मेरा थोड़ा टेढ़ा सा फोल्ड हो गया है ये, तो फोल्ड इसको आप ढंग से करना, मेरी फिर मत कर देना टेढ़ा वेढ़ा। तो अभी मैं इसको सही से दोबारा से फोल्ड कर लेती हूँ। इसको बहुत ध्यान से इसको ना फोल्ड ढंग से करना है बिल्कुल। अगर थोड़ा सा फोल्ड खराब हो गया तो थोड़ी सी दिक्कत आ जाएगी। आपने कर लिया पूरा, बनी फेस बना लिया। आप थोड़ा ना सर्कल ढंग से बनाना, मेरी तरह मत करना, मैंने तो यूँ बना दिया है, ठीक है। और इसमें हाँ, मैं इसके नीचे थोड़ी सी, और मेरी थोड़ी सी लंबे बन गई, कोई नीचे कोई नीचे मैंने इसकी चार बनाई है, छोटी बड़ी, ठीक है। बड़ी छोटी ऐसे बनाती हूँ। अब हमें इस वाले पे, सिर्फ इस वाले पे हमें टेप लगा देनी है, ये मोटी वाली टेप लगाना, ठीक है। और पूरे पे लगानी है। और इस टेप को ढूंढने में किस किस का टाइम लगता है, वो मिल गए। अब निकालो इसको। मेरे को तो बहुत टाइम लगता है कभी कभार। और हाँ, आप क्या करना, इसको ना ऐसे लंबे, आप इसको यूँ ऐसे लंबे की तरफ मत लगाना, यूँ लगाना। इससे मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ। ये देखो, आपने कुछ इस तरफ से लगाना है, ऐसे। इस वाली जहाँ पर आपने ये बनाया ना, जो भी आपने ड्राइंग बनाई है, इसके थोड़ा सा यहाँ पे गैप, थोड़ा सा ज़्यादा गैप छोड़ना, और वहाँ से लगाना शुरू करना ये टेप पूरे पे। और थोड़ी सी टेप बाहर लगा देना, ताकि वो अच्छे से वो हो जाए। बाद में इसको कट कर देंगे ना हम। इस अब सब पे अच्छे से टेप लगानी है, और ऐसे टेप जहाँ पर आपने लगाई डबल टेप ना लग जाए, बस वो ध्यान रखना। तो देखने में बहुत वैसा सा लगता है ना, वो मेरे से हुआ है। मैं एक बार वो बना रही थी, मैंने बनाया था एक बार एक और खुशी, बस मैंने उसकी वीडियो नहीं बनाई थी, और वो डबल हो गया था। मैं ऐसे ही ट्राई कर रही थी, एकदम बेकार सा बन रहा था ना वो। और यार शिट, अब दोबारा से ढूंढो बैठ के। ये खोलते हैं इसको। इसकी आवाज़ सुनो। ओए, अभी नहीं आया, हट गई। चलो, और कहीं ना बस सिलवटें ना आए, ये ध्यान रखना। दो चीज़ें ध्यान रखनी।
बहुत ज़्यादा इसमें वो लगता है, मेरे को लगता है इसलिए अगर डबल हो गई तो शिट यार अब तो ख़राब हो जाएगा, ऐसे लगता है मेरे को जब भी मैं स्क्विशी बनाती हूँ ना ज़्यादातर। ओहे यहाँ पे थोड़ा सा मेरा मैंने टेप लगा ली है। फोल्ड हुए पे आपको टेप लगा देनी है। देखो कुछ ऐसे तरीके से टेप लगाई है मैंने, ठीक है। अब हमें इस एक्स्ट्रा टेप को कट करना है। एक्स्ट्रा टेप को, सारी एक्स्ट्रा टेप को आपने कट कर लेना है। अब शिट यार टेप चिपक गई। और नहीं, ओ भाई बच गई चिपकते चिपकते टेप। सो एक्स्ट्रा टेप कट कर लिए, थोड़ी सी बची है एक्स्ट्रा टेप कट करने बस। हाँ एक्स्ट्रा टेप कट हो गई है, एक्स्ट्रा टेप कट हो गई है, ठीक है। अब हमें ऐसे फोल्ड हुए हैं, इसको कट कर देना है। इस बनी को ऐसे जैसे फोल्ड है ना, पीछे वाला भी हिस्सा और आगे वाला भी हिस्सा दोनों कट कर देना है। और इसमें थोड़ा सा गैप रखना है, इतना आपको गैप रखना है, जितना मैं अभी रख रही हूँ ना, देख सकते हो आप। ऐसा आपको गैप रखना है इसमें, ठीक है। और बहुत ज़्यादा ध्यान से इसको कट करना है, बहुत ध्यान से। गैप अगर नहीं हुआ ना तो आपका ठीक ठाक बनेगा, ना ज़्यादा अच्छा ना ज़्यादा। अब गैप रखना बस इसमें, ठीक है। और बहुत ध्यान से बनाना। ओह माय गॉड, इसके जो बनी के जो ईयर्स होते हैं ना ऊपर के बनी के, उसमें बहुत ज़्यादा वो लगता है, बहुत ध्यान से करना होता है कटिंग। तो वो कितना क्यूट लग रहा है। मेरा वाला ये जो बनी अभी मैं बना रहा हूँ ना, फनी नहीं है, थोड़ा सा क्यूट है, क्यूट है। क्योंकि आया तो गर्ल्स के तो क्यूट ही होने चाहिए ना। हाँ थोड़े बहुत फनी होने चाहिए, बट क्यूट भी होने चाहिए कि गर्ल्स हैं, गर्ल्स आपको भी पता है, ठीक है। इसको बहुत ध्यान से कट करना है हमें, बहुत ज़्यादा ध्यान से। आप देख सकते हो मैं कैसे कट कर रही होंगी। हाँ देखो कट हो गया है। अब उसको हमें फेंक देना है, उसको नहीं फेंकना है, हमें जो डस्ट है ना वो फेंक देना है। ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपका जो ये वाला कर्विंग वाला पार्ट है ना, पीछे वाले पार्ट में दोबारा से अभी हमें टेप चाहिए, टेप की जगह दोबारा से ढूंढना पड़ेगा। ओह गॉड थक गई मैं ढूंढ के। मिल गया। कभी कभार इतनी जल्दी मिल जाता है ना, इतनी खुशी होती कि पूछे। टाइम कितना हो गया, लेट्स चेक द टाइम। 1:30 2:30 कितने हो रहे हैं? 2:30 को क्या बोलते हैं मेरे को नहीं आता। 1:30 बोलते हैं, 2:30 बोलते हैं, मेरे को नहीं पता। आपको पता है? पता है तो मेरे को कमेंट में बताना 2:30 को क्या बोलते हैं, मेरे को नहीं पता। अरे यार ये देखो गाइस, ये आधा कट गया, क्या करूँ? चलो आधे में ही काम चलाना पड़ता है। इसमें आप पतली वाली टेप भी ले सकते हो, ठीक है। देखो आपने टेप लिया, उसके बाद आपको इसको इतना लेना है, इतना कट करना है छोटा सा,
और आपका ये है ना, इसके यहाँ पर लगा देना पीछे से थोड़ा, ठीक है। और इसको भी थोड़ा सा कट कर देते हैं हम, और इस हर जगह पे लगा देना है। या तो आप एक तरफ एक और ट्राई कर सकते हो। देखो ये वाला नहीं करना तो आपने टेप ली पूरी, अपने इसके हिसाब से ले लेना। बट वेट, थोड़ा सा आपको एक बार थोड़े से लेना। देखो आपने टेप कट कर लेनी है आपने इसके हिसाब से। अब आपको क्या करना है, एक मिनट गाइस, हाँ मेरे को लगा दोबारा से टेप चिपक गई। अब आपको क्या करना है, देखो आपने नीचे वाला सर्कल इसको इधर कट करना है और इतने लंबे वाले पार्ट में लगा देना। इतना थोड़ा सा लंबा कट करना है और इसको, और मैं अभी उल्टा लगा दी थी गाइस, उल्टा लगाने वाली थी मैं, शिट। आप उल्टा मत लगाना, मेरी तरह ऐसे लगाना है, पीछे से थोड़ा सा इतना और यहाँ पे इतना, और ऐसे ही सारा इसमें करना है आपको। सारा यही प्रोसेस आपको दोबारा से रिपीट करना है, ऐसे ही जैसे अभी मैंने सिखाया ना आपको, वैसे ही सारा कर देना है। और इसके बनी वाले में ना जो ऊपर से वो होगा उसमें थोड़ा आपको छोटा कट कर देना ताकि वो अच्छे से हो जाए ना। उसके सब में आपको वैसे कट कर लेना है। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, अभी शिट, जहाँ से मैं अपने थोड़ा सा हो, ठीक है गाइस, मैं आपको बता देती हूँ। देखो यहाँ पे इस वाले पार्ट में जब आप आओगे ना, ये फर्स्ट वाला बनी का ईयर, ये सेकंड वाला बनेगा। ये आप यहाँ पे करोगे ना तो फिर यहाँ से थोड़ा सा यहाँ से कट कर लेना और यहाँ पे लगा देना, नहीं तो फिर ना वो फिर पेस्ट नहीं होगा। जो आप पीछे वाला इसको, ये पीछे वाले को पेस्ट करोगे ना फिर वो होगा नहीं, इसलिए यहाँ पे, ठीक है, बहुत ध्यान से करना है। टेप क्यों चिपकने लग जाती है यार, हाथों में बहुत इरिटेट करती है जब टेप चिपकती है ना, हाथों में बहुत ज़्यादा इरिटेशन। आपको भी होती है क्या, मेरे को कमेंट्स में बताना, मेरे तो बहुत ज़्यादा होती है। हाँ ठीक है, अब दोबारा से टेप कट कर। आपने आवाज़ सुनी इसकी कितनी जोर से आई थी आवाज़। अब मैंने इतनी बड़ी कट कर दी भाई साहब। मैं गॉड, कहीं टेप ज़्यादा तो नहीं हो जाएगी, नहीं तो मम्मा डांटेंगी टेप वेस्ट कर दी मैं। ठीक है, इसमें बहुत ज़्यादा क्यूट हमारा बनने वाला है ये, बस थोड़ा सा ध्यान से करना पड़ेगा आपको भी। मैं भी ध्यान से कर रही हूँ, आप भी ध्यान से कर रही हूँ। मम्मा से टेप बच के थोड़ा, फिर टेप चिपकने के लग जाती है कहीं कहीं। देखो अभी शीट के चिपक रही है, शीट के पैकेट की, शीट पे तो नहीं चिपकेगी, शीट के पैकेट की, शीट पे तो चिपकानी है हमें इस बनी वाले पे। अच्छा अच्छा ठीक है, मेरे को लगा मैं यहाँ पे टेप लगाना भूल ही गई। कहाँ गई टेप, ये देखो टेप। यार टेप ये बार बार वैसे हो गया है, चिपकती है, मतलब शीट के पैकेट पे चिपकती है। अभी आपको क्या कर देना है, इसमें आपको थोड़े से स्पेस में जगह पे टेप नहीं लगानी है, थोड़ी सी स्पेस पे
इसको छोड़ देना है ताकि इसमें से कॉटन निकल जाए, अंदर चली जाए। ये देखो, आपने यहाँ पर पूरे पे लगा देना है। बस मैं यहाँ पर नहीं लगाया है ताकि यहाँ से कॉटन चली जाए। अब आप देखो, आपका ये है ना, इसमें आपको कैसे करना है, ध्यान से देखना। इसमें सबसे पहले आपको सीजर लेनी है और इन टेप्स को बहुत छोटे छोटे पीसेस में कट कर देना है। इसी पे रख के पूरा कट नहीं करना है, थोड़ा ही करना है, आधा आधा छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है ताकि वो इजीली पेस्ट हो सके। आपका टेप उस पर ईज़िली पेस्ट हो सके, इस वजह से आपको इन पे छोटे छोटे कट कर देना है। ठीक है, बहुत ध्यान से आपको कट करना है। अगर आपका ये पेपर कट हो गया ना तो आपका पूरा हो जाएगा। ओहो शिट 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 यार, गाइस अब मैं आपको क्या ही बताऊँ इस टेप के बारे में। अरे यार उल्टी की बात थी। टेप मेरी उंगली पे क्यों चिपक रही है यार, दिमाग ख़राब कर दिया इस टेप ने तो पूरा, तो दिमाग पर ख़राब कर दिया है। हमारे तो 9 सितंबर से पेपर शुरू हो जाएंगे, आपके भी शुरू हो जाएंगे क्या? कमेंट में बताना आपके कब शुरू हो रहे हैं। मेरे तो 9 सितंबर से शुरू हो रहे हैं और इतने सारे चैप्टर आ रहे हैं ना, पूछिए मत। इतने सारे चैप्टर आ रहे हैं, इतने सारे चैप्टर आ रहे हैं, सारे। हाफ ईयरली का है ना, बताएंगे। आप बताना आपके हाफ ईयरली के कब कौन सी डेट को शुरू हो रहे हैं। मैंने तो आपको बता ही दी है 9। ठीक है, चलो बातें करते करते हमारी टेप की कटिंग भी हो गई। टेप के बालों की कटिंग नहीं हुई, टेप की कटिंग हुई। ठीक है, अब हमें इसको पेस्ट करना है। कैसे? देखो आपको इसको ध्यान से पूरा ऐसे रख लेना है। उसके बाद इस टेप जो है ना, सबको ऐसे इसके पीछे ऐसे ही पेस्ट कर देना है पूरा। आपने जहाँ पर नहीं लगाई थी टेप वो तो आपको छोड़ना ही है अभी, ताकि वहाँ से कॉटन जा सके। ओहो, इसको ना बिल्कुल बराबरी में रखना, इस वाले पीछे वाले को बिल्कुल बराबरी में रखना। ठीक है, नहीं तो फिर थोड़ा सा वैसे हो सकता है आपका आगे पीछे। देखो आपको ऐसे सारा कर देना है, नहीं तो आपका बराबर नहीं होना थोड़ा सा, तो आप उसको कट भी कर सकते हो सीधे से। हाँ, ओहो शिट शिट शिट, ना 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 ओह नो, एक गलती हो गई। हाँ, थोड़ा सा ठीक कर देते हैं। ठीक है, अब चलो, अभी हमारा इस कुर्सी के इसमें ये टेप लग चुकी है हमारे इस पे। बस यहाँ से थोड़ी सी मैं कट कर देती हूँ इस वाली टेप को। बहुत एक्स्ट्रा टेप। सो अभी आपने इसको ये कर लिया है। हाँ देखो, आपने अभी ये पूरा हो गया। बस यहाँ पे आपको स्पेस छोड़ा है, मैंने भी छोड़ रखा है। अब इसमें आपको कॉटन भर देंगे, कॉटन भर देंगे। हाँ कॉटन सही है, मेरे को लगा वहाँ से स्पेस है, स्पेस नहीं है।
अच्छे से कॉटन भर देनी है। ये वाली कॉटन भरना है जो पिल्लो मतलब है टेडी बेयर्स, हाँ पिल्लोस के अंदर भी ऐसी वाली होती है कॉटन, ठीक है। पूरे अच्छे से भर देना है, ठीक है। थोड़ी सी मैं और भर देती हूँ इसमें। और हाँ देखो अभी हमने ये भर दिए इसमें कॉटन, फूल गया ये इसके अंदर। यहाँ पर इसके कानों में भी थोड़ी सी भर देते हैं। और गाइस शिट एक बार रखना, यहाँ पर भी मेरा थोड़ा सा बच गया है टेप लगाने के लिए। ये देखो यहाँ से मेरा थोड़ा सा बट रखा है। पहले मैं सारे ना निकाल लेती हूँ। अगर आपका भी ऐसा हो ना तो आप भी मेरे तरह ही करना, मैं आपको बता देती हूँ कैसे करना है। टेप लेनी है, टेप को कट करना है, ये है ना टेप। हाँ टेप आपको इतनी कट करनी है और इसके यहाँ पर लगा देना है ऐसे। इसके 2 पीसेस कर लेने हैं आपको और इधर लगा देना है आपको, इसको कोने में लगा दो यहाँ पर। और सेम प्रोसेस आपको इस दोनों तरफ आपको ऐसे सेम प्रोसेस करना है ताकि बाहर ना निकले आप जब कॉटन में डाल दो। ये देखो अब आपका यहाँ पर छेद तो नहीं है, अब नहीं है छेद, आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ से आप एक बार देख लेना आप अंदर से, आप भी मेरा तो नहीं है छेद, अब ठीक है। अब इसमें घुसा सकते हैं। मेरे को लग भी रहा था कि वहाँ पे छेद है शायद, देखा तो नहीं लगा। फिर जब मैंने इसमें पूरा भर दिया ना तब मैंने देखा इसमें से तो निकल रहा, फिर मैंने फटाफट से इसको करा। आप ना इसके बने के ईयर्स में भर देना। मैं भी वहीं पे भर रही हूँ अपनी फिंगर डाल के, जैसे मैं कर रही हूँ, आप देख लो। अरे यार टेप को भी क्या दिक्कत है पता नहीं। आई थिंक इसमें कुछ ज़्यादा ही कॉटन सी हो रही है। गाइस फनी मोमेंट, मैं डालने लगी बेचारी, क्या ही बताऊँ आपको, कैसे बताऊँ मैं कुछ समझ नहीं आ रहा। टेप भर दूँ, सारी टेप लगा देती हूँ। ये ओ नहीं गलत टेप लगा रही हूँ, मेरा दिमाग ख़राब हो गया है इसके चक्कर में। ओहो शिट यार, मैं इतनी देर से टेप लगाने की कोशिश कर रही हूँ। आपको एक चीज़ दिखाऊं भाई, ये टेप ही डबल हो रखी है, तभी तो मैं सोचूं ये चिपक क्यों नहीं रही। इसका ये ना टेप यूँ होती है ना ऐसे सिंपल, वो यूँ पेस्ट हो रखी है 2 टेप एक साथ। दिमाग ख़राब कर दे, चिपक क्यों नहीं रही टेप, चिपक क्यों नहीं रही टेप। हाँ नहीं तो भाई सीरियसली दिमाग ख़राब कर दिया है इन्होंने, टेप के बच्चे ने।
सारी टेप इस पर भर दूँ, मन कर ले। अभी भी छेद है इसमें। इसका छेद खत्म नहीं हो रहा यार, इतनी टेप लगा दी। अब देखो तो छेद खत्म हुआ है। अभी तो इसके छेद बचे हैं। अरे भाई अपने छेद को खत्म करना। अभी तो भाई और टेप चाहिए। भाई अब तेरे हर कोने कोने पे टेप लगा दी, अभी छेद बचे हैं। यहाँ पर हो गया, यहाँ से भी निकलना है। ये भगवान, इसके अब ये नहीं मिलने वाली टेप। थैंक यू भगवान जी, आपने मेरे को टेप दे दी। टेप खुल के नहीं दिया। ये वीडियो बहुत लंबी होने वाली है गाइस, आप मेरा नाटक देख लो। आपके साथ भी होता है ना, ये होता है ना, पता है मेरे को, सबके साथ होता है। एंड प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल गाइस। मेरे पता है कितने सब्सक्राइबर हैं, 27 सब्सक्राइबर्स। प्लीज़ गाइस, प्लीज़, आई से प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। प्लीज़ कमेंट्स भी कर दिया करो थोड़े से। आप मेरे लॉन्ग वीडियो देखते ही नहीं हो, शॉर्ट वीडियो भी बहुत कम देखते हो, बहुत ज़्यादा कम। और 27 सब्सक्राइबर्स मेरे आधे से ज़्यादा तो मेरे घर से ही हैं, जो मैंने बोल रखे हैं उनको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वो ही करते हैं ज़्यादातर, तो आधे से ज़्यादा 27 सब्सक्राइबर्स में से। आधे मेरे फ्रेंड्स हैं, यूट्यूब फ्रेंड्स तो बहुत ज़्यादा कम है, बहुत ज़्यादा कम है। थोड़े से व्यूज़ भी दे दिया करो। आप और लोगों को इतने सारे व्यूज़ देते हो कि पूछिए मत, और मेरे को कुछ भी नहीं। सच में मजाक नहीं कर रही, कुछ भी नहीं देते। हम इसमें कॉटन भर देते हैं ना। एंड प्लीज़ गाइस, प्लीज़ आपके आगे हाथ जोड़ रहे हैं, लाइक एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। चलो अपने इस काम पे कंटिन्यू रखते हैं। देखो अभी मैंने सब जगह पे टेप लगा दिया। अब इसमें मैं भर रही हूँ। अब तो ये हर जगह से फटेगा ना। देखो गाइस, मैंने अभी इसमें भर दिया है कॉटन। देखो गाइस, सीरियसली अभी मैंने हर जगह से, अभी यहाँ से निकल रहा है। दिक्कत क्या है भाई? ठीक है, माय गॉड, मैं थक गई हूँ।
टेप लगा लगा के हर जगह। चलो अब ठीक है। अब इसके कान में ज़्यादा वो नहीं भरेंगे कॉटन, थोड़ी कम ही कॉटन भरेंगे। बस थोड़ा सा मोटे रखेंगे इसको ताकि ये वो हो। मैंने इसमें भर दिया कॉटन, आप देख सकते हैं। इस वाले कान में तो भरे नहीं मैंने कॉटन। इससे हो जाता है, एक कान में भरती हूँ दूसरे कान में रह जाती है। गाइस आप भी ध्यान रखना, जहाँ से भी टेप निकल रही, जहाँ से भी कॉटन निकल रहा है वहाँ सब जगह पे टेप लगा देना, मेरी तरह जैसे मैं टेप लगा लगा के। आप इतना ज़्यादा मत करना कि अभी हम इस पर हमने इस पर वो कॉटन भर दी है। अभी जैसे आपने हर जगह पे वहाँ पे टेप लगाने में करी थी ना, जैसे वैसे ही आपको यहाँ पे से भी कर देनी है, जहाँ से आपने छोड़ा था ना, यहाँ से भी अभी हम कर देते हैं टेप लगाने। ठीक है, ध्यान से थोड़ा। बस कॉर्नर्स पे आप अच्छे से कर देना, मेरी तरह मत करना। हमने ऐसे कर दिया, अब इसको कट कर देते हैं छोटे छोटे पीसेस में। कोशिश बनाना आप घर पे थोड़ा सा ट्राई ज़रूर करना, मज़ा आता है इसमें, थोड़ा खेलने में बहुत मज़ा आता है। मैंने वो बनाया था ना, आपको दिखाया था वो पैकेट वाला प्रैंक वाला, मैं उससे खेलती रही थी। ठीक है, बट लास्ट मोमेंट पे ना वो मैंने खुद से ही तोड़ दिया जानबूझ के। उसको पीछे वाले पे हमने टेप नहीं लगाई थी ना, तो मैंने पीछे वाला, मेरा मन कर गया था यार बच्चे, मैं एक काम करती हूँ, मैं इसको फाड़ देती हूँ। ठीक है, मैंने जानबूझ के फाड़ा, जानबूझ के ऐसे ही अपनी मर्जी से मन कर रहा था इसको फाड़ूँ, मैं खुद से तो फाड़ देती हूँ यार इसको। मैंने पीछे से, हमने टेप नहीं लगाई थी, आगे से टेप लगाई थी, पीछे से नहीं लगाई थी टेप, मैंने पीछे से फाड़ डाला। अभी हम इसको अच्छे से पेस्ट कर देते हैं। ओह माय गॉड, मैंने इस पर प्रैंक भी करा था सच में। मैंने अपनी दादी पर प्रैंक करा था वो। ठीक है, मेरी दादी बोल रही थी वाह ला मैं खाती हूँ, इनको लगा कि तकिया बना के लाई हूँ। मैंने बोला अरे तू तो तकिया बना के ले आई। मैंने कहा तकिया नहीं है, बस खुशी है, प्रैंक करने के लिए। अच्छा मस्त बनाया, लगता है असली रहा है। अब यार अब स्टेप क्या हो गया, आए हाय मैं उल्टा चिपका रही हूँ, दिमाग ख़राब हो गया मेरा। ठीक है, अच्छे से स्टेप को चिपका लेते हैं। और वही क्या हो रहा है, ठीक है अभी हमने कर दिया है। आवाज़ को शी इज़ रेडी नाउ। वाओ, आवाज़ को शी इज़ रेडी दिखाओ, आवाज़ सुनो। आवाज़ इसकी आई नहीं रही, बट बहुत ज़्यादा मस्त लग रहा है ये। वाओ, इसके
साथ मैं फ़ोटोज़ क्लिक करती हूँ, उसके बाद मैं उसको डाल भी दूँगी इसमें, इसी वीडियो में, ठीक है। हमारे 2 फ़ोटोज़ क्लिक किए मैंने। सो मैंने इस कुशी बनाया कि तो क्यूट है, आप इसको ट्राई ज़रूर करना। मेरे वीडियो पे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट सब कुछ कर दो, सब कुछ। और प्लीज़ मेरे 27 सब्सक्राइबर्स से थोड़े सब्सक्राइबर्स बढ़ा दो प्लीज़ यार। ये भी बोल रहा है, मैं भी बोल रही हूँ और ये भी बोल रहा है। सो आपसे मिलेंगे अब नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।